हमारे नाम पे धनिया कौन बोल रहा है? अरे तुम अपना धनिया पुदीना छोड़ो, घर चलो जल्दी। इतने दिन से हमारा बच्चा अकेला है, पता नहीं हमारे बगैर क्या कर रहा होगा हमारा पापी। बेबी को बेस पसंद है, बेबी को बेस पसंद है। लौंडा गया बिल्कुल हम पे है।